ये सोचते हुए कि यार कभी रोक ना ले। बाहर बंदा जा रहा है हमारी बाइक पे ट्राई लेने के लिए, तो देखते हैं इसके अंदर क्या होता है। अभी फ़िलहाल तो ट्राई लिया है पहले भाई। सो गाइस चल रही हूँ मैं आज अपनी गाड़ी की सर्विस कराने के लिए गाइस। तो तकरीबन टाइम हो रहा है यार 4 बज रहे हैं और भाई गर्मी बहुत है, पसीने आ रहे हैं। आज मैं अकेले ही जा रहा हूँ, अयान साथ में नहीं है। तो भाई आज के ब्लॉग की शुरुआत यहीं से करते हैं। तो हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो भाई अब पहुँचेंगे हम सीधे पटपड़गंज, और पटपड़गंज तो पटपड़गंज के अंदर हम गाड़ी की अपनी सर्विस कराएंगे। गाड़ी में पिकअप कुछ कम लग रहा है मुझे, और बाकी 1-2 चीज़ और हैं जो हम मुझे करानी है। देखते हैं भाई कितनी देर के अंदर ये हो जाएगा। अभी तो 4 बज रहे हैं ना। मैं सोच रहा हूँ इधर से लेता हूँ, अंदर से ले आओ। तो भाई इतनी गर्मी के अंदर तो कैमरा भी हीट हो जाता है, तो ज़्यादा दूर की नहीं बनाऊँगा, रास्ते वस्ते की देखेंगे क्या होता है। फ़िलहाल तो अकेले चलाने का यार एक अलग ही कॉन्फिडेंस होता है बाइक के अंदर। अयान पीछे हो रहा है तो मेरे को डर ही लगता है हमेशा से, मुझे ऐसा लगता है। छोटी मोटी जगह से भी मैं गाड़ी पास करते मैं थोड़ा सा ऐसा हो जाता हूँ जैसे यार कहीं लग ना जाए, कुछ ना हो जाए। बाकी अकेले की बात। बहरहाल कल हमने अपनी गाड़ी का पोल्यूशन करा लिया था, और नई नई गाइडलाइंस आती हैं कि यहाँ नंबर प्लेट लगाओ, वहाँ लगाओ। वो बाद में गया, अरे नंबर प्लेट सर थी तो आपके पास। मैंने कहा यार तुम भी पूरे पोपट ला लो, चलो कोई नहीं। ओह माय गॉड, नीचे से चलते हैं भाई, ऊपर से तो जाना ही नहीं है। हमें बहुत तेज धूप है, कोई गार्ड वगैरह कुछ नहीं लगा रखा गाइस मैंने। किसी तरीके ओनली फॉर हेलमेट, और बाकी अपने ज़रूरत का जो सामान है वो सब ले ही रखा है मैंने। चल भाई चल, कार वाले भैया तुझे भी गर्मी लग रही है क्या? ओ यार बाहर जाऊंगा ना तो अकेले ही जाऊंगा। कॉन्फिडेंस जो है ना वो अकेले पे ही है, और अगर कोई और गया तो भाई दूसरी बाइक ही डालेंगे, आप एक बाइक से नहीं। ओह माय गॉड, रुक जा भाई, रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा, कम ऑन कम ऑन। तेरी बहन क्या गेट से क्यों निकल रही है? गाइस कैमरा निकल गया था माउंट में से, तो भाई उसे लगाने में कम से कम 5 मिनट लग गए हैं।
कैमरा निकलना नहीं चाहिए गाइस। देखते हैं क्या होता है कैमरे का। फिलहाल तो भाई चलते हैं। सो गाइस देखो सामने एक पुलिस वाला खड़ा है और किसी को रोक रहा है और किसी को नहीं रोक रहा। बहरहाल हम खड़े हैं अपनी हद के अंदर, ये सोचते हुए कि यार कभी रोक न ले तो अच्छी बात नहीं है। संयम बना रखा है बहुत तगड़ा। ये देखो, अरे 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 हमें तो जाने दे। बड़े मियाँ तो रोक दो। भाई सब गर्मी बहुत तकड़ी है। चलो आगे में कर दी अपने हमने गाइस एंट्री। यहाँ पे हमेशा से पुलिस वाले खड़े ही रहते हैं, लेकिन आज धूप के मारे नहीं खा। सामने देख भाई, पीछे कहाँ देख रहा है। मैं क्या आगे निकल गया यार मैं। वो ट्रक के चक्कर में मुझे ध्यान ही नहीं रहा। और भाई साहब क्या हाल है? पहचान लिया? लो जी गाइस, आ गया हूँ मैं यहाँ पे ऑस्को मोटर पे। चेक करवाते हैं गाड़ी। भाई जरा इसको देखो यार, पिकअप शिकअप जो भी है। गाइस बंदा जा रहा है हमारी बाइक की ट्राई लेने के लिए, तो देखते हैं इसके अंदर क्या होता है। अभी फ़िलहाल तो ट्राई लिया है पहले भाई। गाइस सर्विस का टाइम आ गया, तो भाई ये हम करवा रहे हैं अपनी बाइक की फुल सर्विस ही मान लो। ये जॉब कार्ड बन रहा है ना भाई, जॉब कार्ड बना रहे हैं भाई। अब देखो कितने का जुर्माना होगा फाइनल। गाइस आ गया हूँ भाई नीचे इनकी वर्कशॉप में। तो भाई अपनी बाइक आ गई है यहाँ पे, और भाई होगा इसमें काम। देखते हैं कितनी देर लगती है। स्टॉक लगा हुआ है भाई। गाइस ये है R1M ब्लैक कलर। भाई साहब बहुत ही ज़्यादा ओपी लग रही है यार, मस्त ज़बरदस्त। रेट भाई अभी पता कर रहा हूँ, देखता हूँ रेट में क्या है। एक इसके अंदर ये रेड ब्यूटी, ये हम थोड़ी ना सर।
गाइस ये डल रहा है इसका कॉन्सेप्ट और भैया बोल रहे हैं कि भाई ये पहले कभी डला ही नहीं, जबकि मैंने पिछली बार सर्विस में ये करवाया था पूरा का पूरा। देखो गाइस यहाँ से खुला पड़ा है। तो भाई देखो क्या फ़ायदा बेईमानी से यार, मैंने पहले डलवाया था, इसमें अच्छा खासे पैसे खर्च करे थे। अब भाई ये करवा रहा हूँ दोबारा, नहीं तो फिर दिक्कत आ जाएगी। और गाइस अभी चल ही रहा है काम, तकरीबन 1 घंटे से ज़्यादा हो गया है यार। गाइस मैं आया था 4 बजे और भाई अब टाइम हो रहा है 6, यानी कि 2 घंटे तो मुझे हो चुका है। चलो अभी 1 घंटा लग जाएगा और है भाई। मैं अभी 1 घंटा और लग जाएगा। तो आज का दिन बाइक के ही नाम कर दिया समझो। तो फिर भाई कल से काम करेंगे यार अपनी शॉप पे। तेल तो पूरा काला ही हो रहा है। भाई तेल डाली उन्होंने क्लच प्लेट है। अब डलेगा इसके अंदर इंजन ऑयल। तो भाई आज सारा काम करवा लिया हमने अपने सामने। देखो भाई कैसी परफॉर्मेंस देगी गाड़ी है तो बाद में पता चलेगा, लेकिन भाई काम तो भैया बड़े मन से कर रहे हैं। अब देखेंगे भाई कितने मन से हम चला पाएंगे इसे, है ना। गाइस फाइनली यहाँ का काम तो निपटा यार। अब ये वॉश पे जाएगी ऊपर, लेकिन इससे पहले एक बार ट्राई होगी ज़रूर। 1 मिनट। गाइस फाइनली बिल बन गया है अपना एरा, और इसमें हमारा AMC कार्ड था। तो भाई उससे हमें कुछ 200-300 रुपये का प्रॉफिट मिल गया है। ये है AMC कार्ड। तो भाई बिल देते हैं और भाई निकलेंगे फिर। अभी गाड़ी वॉशिंग पे है। भाई साहब मेरे को तकरीबन 3 घंटे लग गए सर्विस कराने में। लेकिन जब मैं वहाँ से बाइक लेके निकला तो भाई अभी भी जो हम अपनी बाइक है ना वो मिसिंग मार रही है, और मुझे बाइक चलाने में बिल्कुल मज़ा नहीं आया, और मेरा अच्छे खासे पैसे भी लग गए सर्विस में। तो भाई मुझे एक बार और शोरूम जाना पड़ेगा। तो भाई बाइक अपनी खड़ी करती है वहाँ पर, और भाई अभी मुझे 1-2 जगह और जाना है। तो भाई पहले मैं वहाँ के आता हूँ। फिलहाल तो मैंने खड़ी करती है यहाँ पर, क्योंकि अभी मूड सही नहीं है मेरा, मज़ा नहीं आया मुझे बाइक चलाने का। इस वक्त खड़ा हूँ मैं मद्रास कैफे यमुना विहार। तो भाई यहाँ पे अपना हम सिंगापुरी चाउमीन ले रहे हैं, लेकिन अभी तो बनी नहीं यार। तो बना दो भाई, बना दो यार फटाफट भाई।
स्मेल तो ही नहीं आ रही। सिंगापुरी चाउमीन गैस लिया है मिकाइल पैक करा के। सिंगापुरी चाउमीन चल भाई चल टांग का फटाफट चले। गाइस मिकाइल खा रहा है अपना आइसक्रीम आराम से और उसकी मम्मी भी ये मैंगो। तो भाई निकलते हैं घर की तरफ खा के आए आइसक्रीम। गाइस ये है हमारी सिंगापुरी चाउमीन निकाल दे जल्दी से। कैसा हो रहा है लड्डू से? लड्डू पेड़े खुल गया लड्डू। लो देख लो। फाइनली गाइस हम इस चाउमीन को खाएंगे। और भाई आज के ब्लॉग में गाइस इतना ही, गर्मी बहुत थी और गाड़ी के अंदर हमारी बिल्कुल मज़ा नहीं आया। हमने सर्विस कराई एक बार, फिर से हमें शोरूम जाना पड़ेगा। तो आज के ब्लॉग में इतना ही है, इससे ज़्यादा हम कुछ कर नहीं सकते। गाइस अगर आपको हमारा ब्लॉग पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय, टाटा, अल्लाह हाफिज़। वाली जीत भले आ जाए मौत, अब हुआ कामयाब ना बचा किसी का खौफ। अब शोहरत पाली मैंने दौलत पाली, पापा की छाती चौड़ी के सामने टिकेगा कौन अब।